हेलो गाइस, आज हम न्यू बलेनो गाड़ी है, उसमें क्लच केबल की जो प्रेस करते हैं तो कट की आवाज़ आती है, उसको कैसे सही करें या साउंड को कम बंद करें वो आप इस वीडियो में देखोगे। जैसे क्लच पैडल दबा रहे हैं तो ये आवाज़ आ रही है, देखो ये जो आवाज़ आ रही है इसमें एक रबड़ होती है, रबड़ कट जाती है। इसमें जो रबड़ है कि हमारा क्लच पैडल है, इसका रबड़ जो कटा होगा यहाँ पे उसकी वजह से आवाज़ आती है। जैसे कि आप देखो ये रबड़ होता है, यहाँ पे ये रबड़ कट जाती है तब आवाज़ आती है। उसके लिए हमें ये फेंडर लाइन क्लिप आती है, इससे ये लगा देंगे, इससे आवाज़ बंद हो जाएगी। ये देखो ओके हमारा आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। और धन्यवाद।